हेलो एंड वेलकम टू द चैनल लॉ माइंड्स। होप यू हैव सीन मॉड्यूल वन वीडियो। वी आर स्टार्टिंग विद मॉड्यूल टू ऑफ कॉन्ट्रैक्ट एक्ट वन सीरीज। सो मॉड्यूल टू वुड बी डीलिंग विद सेक्शन टू टू सेक्शन टेन। द कंटेंट ऑफ टूडेज वीडियो इज फॉर्मेशन ऑफ एन एग्रीमेंट, इंटेंशन टू क्रिएट लीगल रिलेशनशिप, प्रपोजल एंड एक्सेप्टेंस, कम्युनिकेशन, रिवोकेशन, मोड ऑफ रिवोकेशन ऑफ ऑफर एंड वॉट एग्रीमेंट्स आर कॉन्ट्रैक्ट। So starting from the last point first, that is every agreement a contract? So what agreements are contracts? No, every agreements are not contract. To make an agreement a contract, there should be a legal obligation. What is legal obligation? So in general sense, there are two kinds of obligation as mentioned in the notes below: social obligation and legal obligation. Social obligation are the societal obligation which a person is bound of. They are not legally recognized by law. Therefore, social obligation in an agreement don't make it a contract. But legal obligation are the obligation which abides a person to obey by law. So agreement having a legal obligation, or a parties in an agreement having a legal obligation to fulfill or to work according to the circumstances as mentioned are known as legal obligation, and those agreements are known as contracts. So the essential of formation of a contract is mentioned under section 10, and some essentials are not mentioned under section 10. So we have divided both the things. So what are the essential mentioned under section 10? First is agreement. So as I mentioned, firstly there should be a agreement, then free consent, third competency of the parties, lawful consideration, fifth is legal object, and sixth is not expressly declared void. These are the points. We will explain it in the coming video. The other points is which are not mentioned in section 10 is two parties. Agreement is formed on two parties. A single party cannot form an agreement. Two or more parties are needed to make an agreement. Then come intention to create a legal relationship. There should be an intention of the other parties to create a legal relationship. If there is no intention to create a legal relationship, the legal abideness of the contract on an agreement is not fulfilled. Therefore, those agreements which are not having a legal relationship are not known as a contract. Then legal formalities. All the formalities which are abide by law or mentioned by the law should be fulfilled. So, as I mentioned, two parties. There should be at least two parties. A single party is not competent enough to make an agreement or a contract. Then comes acceptance. Offer made should be accepted by the other party. So for this, you have to see the video number one of module one, in which we have briefly described how offer is accepted, how proposals are made. So moving further, there should be a lawful consideration. A consideration for which the offer is accepted should be lawful. A illegal consideration does not amount for a lawful obligation for a party to fulfill. Then comes lawful object. If a contract is based on unlawful object, that is something which is not as per law, cannot make a basis for a valid contract. So therefore, those agreements are void which have illawful or unlawful objects. Then come legal formality. Legal formalities are not very much derivative. It depends upon act to act, circumstance to circumstances. Legal formality in the sense like registration process. This should be in writing. Both the parties should have assertedly signed before a registrar or should have witnesses. All the legal formalities which are needed for the fulfillment of the contract should be fulfilled. Then come the most important part, that is competency or capacity to contract, which is mentioned under section 11. Competency or capacity. Firstly, a party to a contract shall be competent to make a contract. A person with unsound mind or a person who is not able to understand what are the terms of contract cannot make a contract. So in B, we have described it furthermore. Such person who are major, firstly, a competency determined by major child, that is 18 plus of age. Second is such person should be of sound mind as per section 12. Such person should not be disqualified by law. Disqualified by law in the sense they are renowned criminal or law has declared it to be unsound or unfit for the society. So whatsoever it is.
So hope you have got section 11 and section 12. Then we comes to free consent. The consent of the both the parties should be free from any outside or any things which can influence the decision, or which otherwise, if not have been there, the party would not have accepted it. मतलब इसका कहने का ये मतलब है, ऐसी कोई भी भारी चीज जिससे कि पार्टी का डिसीजन चेंज हो जाता, वो चीज नहीं होनी चाहिए. तो कौन कौन सी चीजें नहीं होनी चाहिए? कंसेंट इज सेट टू बी फ्री व्हेन द फॉलोइंग एलिमेंट्स आर एब्सेंट. फर्स्ट इज कोजन. एज पर सेक्शन 15, कोजन दैट इज डर, डर की भावना, या फिर धोखाधड़ी, या फिर कुछ भी ऐसा भार, या फिर कुछ ऐसा पेन देना मेंटल को, मेंटल पीस को, कि वो इंसान मजबूर हो जाए करने को, वो चीज नहीं होनी चाहिए. फिर अंडी इन्फ्लुएंस, आपके ऊपर किसी भी बाहरी चीज के डोमिनेंस नहीं होनी चाहिए. देन फ्रॉड, आपको किसी चीज से, आपको किसी झूठे वादे के तात्पर्य में ये कॉन्ट्रैक्ट में एक हामी नहीं भरनी. देन मिस रिप्रेजेंटेशन, आपको कुछ बता के कुछ चीज दे दी गई, तो ये भी एक तरीके का धोखाधड़ी में आता है, जो उसको बोलते हैं मिस रिप्रेजेंटेशन एज पर सेक्शन 18. देन मिस्टेक, मिस्टेक सेक्शन 20, सेक्शन 21, सेक्शन 22, व्हिच वुड बी फर्दर डेल्ट इन अपकमिंग वीडियोस. देन कम 8th पॉइंट, इंटेंशन टू क्रिएट अ लीगल रिलेशनशिप. एज आई हैव एम्फेसाइज्ड फर्दर प्रायर टू दिस, एक रिलेशनशिप लीगल क्रिएट करने का इंटेंशन होना चाहिए बोथ द पार्टीज में. अगर वो नहीं है, वो एब्सेंट है, तो एक लीगल रिलेशनशिप स्टैब्लिश ही नहीं हो पाएगा, जिसकी वजह से क्या होगा, एक एग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट में बदल ही नहीं पाएगा. तो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है, तो व्हाट कॉन्स्टिट्यूट एन एग्रीमेंट इज इंटेंशन टू मेक और क्रिएट अ लीगल रिलेशनशिप. एग्जाम्पल इज अ हस्बैंड प्रॉमिसिंग हिज वाइफ टू बाय हर अ नेकलेस ऑन अ ओकेजन ऑफ बर्थडे इज नॉट अ कॉन्ट्रैक्ट, इज जस्ट अ मियर प्रॉमिस. द पर्सन, द हस्बैंड इज नॉट ट्राइंग टू क्रिएट अ लीगल ऑब्लिगेशन ऑन हिम दैट He will definitely buy a necklace. अगर उसने नहीं खरीदा तो उसकी वाइफ उसे सू कर सकती है, ऐसा नहीं है, वो एक सिर्फ प्रॉमिस है. देन आगे आते हैं हम 9th पॉइंट पे, दैट इज पॉसिबिलिटी ऑफ द परफॉर्मेंस. द एग्रीमेंट शुड बी केपेबल ऑफ बीइंग परफॉर्म. ऐसा एग्रीमेंट होना चाहिए कि वो केपेबल हो परफॉर्म करने का. अब आपके लवर ने वादा कर दिया कि हम चांद तारे तोड़ लाएंगे, ये तो पॉसिबिलिटी ही नहीं है एग्रीमेंट फुलफिल होने की, तो ये एग्रीमेंट क्या है? वॉइड है, ये एग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट नहीं कहलाएगा. होप यू हैव गॉट व्हाट ऑल एग्रीमेंट्स आर कॉन्स्टिट्यूटेड टू बी एन एग्रीमेंट, इफ आर कॉन्स्टिट्यूटेड टू बी अ कॉन्ट्रैक्ट. इफ देयर इज एनी डाउट इन रिगार्ड्स टू दिस, यू कैन कमेंट डाउन अस बिलो, एंड डू फॉलो अस एंड डू सब्सक्राइब टू लॉ माइंड्स. कमिंग फॉरवर्ड टू दिस वीडियो, देन कम्स ऑफर. वी हैव ब्रीफली डिस्कस व्हाट इज ऑफर. द डेफिनेशन ऑफ ऑफर इज गिवन अंडर सेक्शन 2A, व्हिच सेज When one person signifies to another his willingness to do or abstain from doing anything with a view of obtaining an assent of that other to such act or abstinence, he is said, that is said to be a proposal. Offer is a proposal. Like, हम आपको कुछ प्रपोज करते हैं कि आप ये चीज करें या ना करें, किसके बदले में? आपकी हामी, हामी के बदले में कि आप इस चीज में हाँ करें, तो वो क्या हो गया, एक हम आपको ऑफर दे रहे हैं, उसके बदले आप हमें क्या देंगे, हम आपसे क्या मांगे, कंसिडरेशन. तो ऑफर के, ऑफर जब एक्सेप्ट हो जाता है तो एक्सेप्टेंस के रूप में अग्रीमेंट बन जाता है. अग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट कब बनता है, जब वो सारी जो अबव मेंशन कंडीशंस हमने पढ़ी वो फुलफिल हो जाए और उसके अंदर कंसिडरेशन का एड ऑन हो जाए. सो टाइप्स ऑफ ऑफर क्या होते हैं? फर्स्ट इज जनरल ऑफर, ऑफर टू द होल वर्ल्ड. लाइक दुकान में डिस्प्ले में सारी चीजें रखी हुई हैं, चिप्स चिप्स रखे हुए हैं, चॉकलेट्स रखे हुए हैं, ये क्या हुआ, जनरल ऑफर. आपको स्पेसिफिकली तो शॉपकीपर टारगेट नहीं कर रहा है कि आप आइए खरीदिए, वो सबके लिए है, इन जनरल सबके लिए है. देन अ स्पेसिफिक ऑफर, इट इज अ ऑफर मेड टू अ पर्टिकुलर पर्सन और अ ग्रुप ऑफ पर्सन. लाइक वेन वी गो टू बाय समथिंग, सो द शॉपकीपर हमें पर्सनली बुलाते हैं कि आइए प्लीज ट्राई दिस क्लोथ, इट विल फिट यू, इट विल लुक गुड ऑन यू. तो ये क्या हो गया, स्पेसिफिक पर्सन आउट ऑफ अ ग्रुप में से आपको एक स्पेसिफिक ऑफर प्रपोज कर रहे हैं, जिससे कि वो आपको मैनिपुलेट कर सकें या फिर आपका एक्सेप्टेंस ला सकें, जिससे वो एक एग्रीमेंट और कॉन्ट्रैक्ट में आप लोग आ सकें. देन आता है एक्सप्रेस ऑफर, इट इज एन ऑफर विच इज मेड बाय वर्ड ईदर ओलर ओरल और इन राइटिंग. एक्सप्रेस ऑफर लाइक क्लियर ऑफर, लाइक वन टू वन ऑफर, मैं आपको इस वीडियो के थ्रू एक ऑफर देता हूँ कि आप हमारा कोर्स ज्वाइन करिए लीगल जुडिशरी का, इट विल डेफिनेटली बेनिफिट यू इन योर करिकुलम एज वेल एज इन योर जुडिशरी एग्जाम्स. तो एक ऑफर हो गया मेरी तरफ से. कंसिडरेशन क्या होगा, फीस. तो ये क्या हो गया, एक्सप्रेस ऑफर, जो मैं आपको
मैं अपनी तरफ से आपके लिए करता हूँ। फिर आ गया इम्प्लाइड ऑफर विच इज बाय कंडक्ट और जेस्चर। अब मैंने ये आप पे कलर बहुत अच्छा लगेगा, ये क्या हो गया इम्प्लाइड ऑफर कि आप इसे खरीद लीजिए, मैं आपको पर्सुएट कर रहा हूँ कि कलर आप पे बहुत अच्छा लगेगा, ये कलर दूसरों से ज्यादा आप पे अच्छा लगेगा, मतलब आप इसे खरीद लीजिए। फिर आता है काउंटर ऑफर, व्हेन अ पर्सन टू हुम द ऑफर इज मेड डज नॉट एक्सेप्ट द ऑफर एज इट इज ही काउंटर्स द कंडीशन इट इज कॉल्ड काउंटर ऑफर। बार्गेनिंग, बार्गेनिंग इज अ काउंटर ऑफर, लाइक ये 1,000 की चीज, हजार की चीज बोली गई आपसे लेकिन आपने क्या कह दिया, नहीं नहीं मैं तो इसे 200 में ही खरीदूंगी, तो क्या हो गया ये काउंटर ऑफर हो गया, आपने वो 1,000 रुपीज की कंसिडरेशन को 200 में बदल दिया, तो अब शॉपकीपर आपको काउंटर ऑफर दे देगा, आपको खरीदना है तो मैक्स टू मैक्स 800 होगा इसका प्राइस, उससे कम नहीं होगा, तो 800 में वो चीज डन हो गई, तो 1,000 का काउंटर ऑफर क्या हुआ 200, 200 का काउंटर ऑफर क्या हुआ 800 रुपीज। सो होप यू हैव गॉट इट दिस। देन आता है क्रॉस ऑफर, When two offers of a same terms and condition cross each other at a same time, it is called cross offer. Like जब हम जाते हैं ऑक्शन में जाते हैं तो दो ऑफर लगाए जाते हैं, तो एक के पीछे एक काउंटर ऑफर हो गया तो वो क्रॉस ऑफर हो गया, कि एक को उसने रद्द कर दिया, दूसरा उस पर उसको एक्सीड कर गया, तो ये क्या हो गया क्रॉस ऑफर। आता है स्टैंडिंग ऑफर, ऑफर इज अ स्टैंडिंग ऑफर इफ इट इज इंटेंडेड टू रिमेन ओपन फॉर अ स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम। लाइक अब सेल है, विंटर सेल आई, तो समर के क्लोथ पे ऑफ सीजन सेल चल रही है, तो अब वो 25 से लेके 1 दिसंबर तक ओपन है, तो क्या हो गया स्टैंडिंग ऑफर हो गया जो शॉपकीपर आपको दे रहा है। तो आप सबको मुझे लगता है ये सारे ऑफर के टर्म्स एंड कंडीशन समझ में आ गए होंगे, अगर फिर भी नहीं आए तो आप कॉमेंट में बता दीजिएगा, वी विल डेफिनेटली ट्राई टू क्लियर योर डाउट्स एंड टेक इट इन 1-to-1 बेसिस। देन कम असेंशियल ऑफ वैलिड ऑफर, अब ऑफर वैलिड कैसे होता है, अग्रीमेंट वैलिड होता है उसकी कंडीशन हमने सेक्शन 10 और सेक्शन आउटसाइड द सेक्शन 10 पढ़ ली, उनको डिटेल में पढ़ लिया, अब ऑफर कैसे वैलिड होता है वो किसी सेक्शन में दे नहीं रखा, उसको हमें ऐसे समझना पड़ेगा इन पॉइंट्स के अकॉर्डिंग। ये पॉइंट्स बिल्कुल आपके क्लास नोट्स की तरह बनाए गए हैं, इफ यू आर हैविंग दिस वीडियो ऑन द नाइट बिफोर योर एग्जाम यू कैन डेफिनेटली डाउनलोड दिस नोट एंड गेट अ रियली गुड हेल्प फ्रॉम दिस। सो फर्स्ट इज ऑफर में भी एक्सप्रेस और इम्प्लाइड, जैसा हमने पढ़ लिया असेंशियल क्या होता है, ऑफर एक्सप्रेस या इम्प्लाइड दोनों हो सकता है, लेकिन ऑफर होना चाहिए, या तो एक्सप्रेस हो या इम्प्लाइड हो, दोनों में से एक चीज है। देन कम सेकेंड इज ऑफर में भी स्पेसिफिक और जनरल, डेफिनेट ऑफर या तो स्पेसिफिक हो सकता है, किसी स्पेसिफिक पर्सन को टारगेट कर सकता है, या जनरल ऑफर हो सकता है, अगर दोनों में से एक भी नहीं है तो वो ऑफर ही कैसे हो सकता है ना। सो थर्ड पॉइंट इज ऑफर मस्ट क्रिएट अ लीगल रिलेशनशिप, अब एक ऑफर से हम उस चीज की इंटेंशन दिखा रहे हैं कि शॉपकीपर इसे सेल करना चाहता है, और उस ऑफर को एक्सेप्ट करने से क्या कस्टमर अपनी रिलेशनशिप दिखा रहा है या अपनी इंटेंशन दिखा रहा है कि मैं इसे खरीदना चाहता हूँ, तो एक लीगल रिलेशनशिप बन गया बाइंग और सेलिंग का, तो ये क्या हो गया एक क्रिएशन ऑफ लीगल रिलेशनशिप। देन फोर्थ इज ऑफर मस्ट बी क्लियर नॉट वेग, द टर्म्स ऑफ ऑफर शुड नॉट बी वेग और कंफ्यूजिंग। अब उसमें मैंने ऐसे लिख दिया कि फॉर सेल, अब उसमें मैंने दिया ही नहीं कि 50% सेल है कि 20% सेल है, बस प्राइस मेंशन है जो ओरिजिनल है, तो एक कंफ्यूजिंग ऑफर हो गया, ये तो वेक चीज बोल दी मैंने कि इसमें सेल में लगा रहा हूँ तो 50% सेल पे लगा रहा हूँ, 20% सेल पे लगा रहा हूँ, क्या चीज है जो सेल पे लगा रहा हूँ, तो ऑफर कैसा होना चाहिए क्लियर होना चाहिए। देन फिफ्थ पॉइंट इज ऑफर मस्ट कम्युनिकेट टू द ऑफरिंग, अब ऑफर तो आपने लगा दिया लेकिन वो इस जगह लगाया कि कोई भी कस्टमर उसे देख ही ना पाए, तो इसका क्या फायदा, तो ऑफर को बिल्कुल इस तरीके से बताइए कि वो कम्युनिकेशन क्लियर हो। लाइक लाल मन शुक्ला वर्सेस गौरी दत्त में क्या हुआ, ये बहुत रिनाउंड केस है, इसको याद कर लीजिएगा, ये इसी इसी चीज का केस है, ऑफर मस्ट कम्युनिकेट द ऑफरिंग। देन कम सिक्स पॉइंट, अ स्टेटमेंट ऑफ अ प्राइस इज नॉट अ ऑफर, सिंपल प्राइस लगा दिया आपने वो ऑफर नहीं है, वो उसकी डिटेल बता रहा है कि ये इतनी कमोडिटी का प्राइस है, कॉस्टिंग है, वो ऑफर नहीं है, कमोडिटी का डिस्प्ले वो ऑफर है कि हम इस कमोडिटी को डिस्प्ले कर रहे हैं बेचने के लिए, उसका प्राइस ऑफर नहीं होता। देन आता है सेवन पॉइंट इज ऑफर कैन नॉट कंटेन अ नेगेटिव कंडीशन, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, द नॉन कंप्लायंस ऑफ एनी टर्म्स ऑफ ऑफर कैन नॉट लीड टू ऑटोमेटिक एक्सेप्टेंस ऑफ द ऑफर। फॉर एग्जाम्पल ए ऑफर टू सेल हिज काउ टू बी फॉर 5,000 रुपीज, इफ द ऑफर इज रिजेक्टेड बाय मंडे इट विल बी कंसिडर्ड एज एक्सेप्टेड, इट इज नॉट अ वैलिड ऑफर। ये तो गलत बात हो गई, आप उस पर नेगेटिव कंडीशन नहीं लगा सकते, तो
ये क्या बोलता है, वैलिड ऑफर के लिए हमें नेगेटिव कंडीशन उससे अटैच नहीं करनी है। अगर नेगेटिव कंडीशन अटैच है तो वो एक ऑफर की जाल से ज्यादा वो एक ऑब्लिगेशन हो गई कि आपको तो करना ही करना है। ऐसा थोड़ी ना होता है, ऑफर की एक्सेप्टेंस तो एक हमारी परसुएटिव स्किल पे है ना, हमारी चॉइस है कि हम उसे एक्सेप्ट करें या नहीं करें। तो उसमें नेगेटिव या बाउंडेशन अटैच करने से वो वैलिड ऑफर नहीं कहलाएगा। देन 8th पॉइंट इज, अ मियर स्टेटमेंट ऑफ इंटेंशन इज नॉट अ ऑफर द पर्सन हु अटेंडेड द एडवर्टाइजमेंट। सिर्फ हमारी इंटेंशन थी कि ये इंटेंशन थी तो वो ऑफर का एक्सेप्टेंस नहीं माना जाएगा। ऑफर का एक्सेप्टेंस कैसा होना चाहिए, एक्सप्रेस्ड या इम्प्लाइड। मोस्टली एक्सप्रेस होना चाहिए एक्सेप्टेंस, इम्प्लाइड भी कभी कभार एज इफ डिस्प्यूट में आ जाता है। तो होप यू हैव गॉट द एसेंशियल्स ऑफ वैलिड ऑफर। देन वी कम टू द मोस्ट इंपॉर्टेंट केस, हार्वे वर्सेस फाइसेव। हार्वे वॉज इंटरेस्टेड इन बाइंग अ जमाइकन प्रॉपर्टी ओन्ड बाय फैसे। ही सेंड फाइसे अ टेलीग्राम स्टेटिंग, विल यू सेल अ बंपर हॉल पैन। टेलीग्राम, लोएस्ट कैश प्राइस, आंसर्ड पेड। बी, फाइसे रिस्पॉन्डेड, बंपर हॉल रेंट $900। हार्वे रिस्पॉन्डेड स्टेटिंग दैट वुड एक्सेप्ट €900, इट इज पाउंड, सॉरी इट इज £900, एंड आस्किंग फसे टू सेंड द टाइटल डीड। फसे देन स्टेटेड दैट ही डिड नॉट वॉन्ट टू सेल। हार्वे सूड स्टेटिंग दैट टेलीग्राम वॉज एन ऑफर एंड ही एक्सेप्टेड, देयरफॉर देयर वॉज अ बाइंडिंग कॉन्ट्रैक्ट। बड़ा डिफिकल्ट से इसके फैक्ट्स हैं क्योंकि बहुत लेट इंग्लैंड के टाइम का केस है। तो डिसीजन क्या आया, टेलीग्राम वॉज अ इन्विटेशन टू ट्रीट, नॉट अ वैलिड ऑफर। वो एक इनविटेशन टू ऑफर था, वो इनवाइट कर रहा था कि आप मतलब मैं बेचना तो चाहता हूँ, लेकिन अभी तक उसकी चॉइस है भैया, वो बेचेगा या नहीं बेचेगा वो उसकी चॉइस है। तो ये एक वैलिड ऑफर नहीं माना गया, देयरफॉर नो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट एग्जिस्ट। सेकंड, टेलीग्राम नॉट ओनली एडवाइज ऑफ द प्राइस, इफ इट डिड नॉट एक्सप्लेन अदर टर्म्स एंड इन्फॉर्मेशन देयरफॉर। उस टेलीग्राम ने सिर्फ प्राइस डिटरमाइन करी, अदर लाइक प्रॉपर्टी कितनी बड़ी थी, कहाँ पे लोकेटेड है, किस एरिया में लोकेटेड है, वो नहीं बताया। तो हमने वैलिड ऑफर का क्या पढ़ा था, अ प्राइस इज ओनली इंटीमेशन, नॉट अ वैलिड ऑफर। ओके, सो यू शुड रिमेंबर द एसेंशियल्स। तो केस लॉ इज डिपेंडेड अपॉन दोज एसेंशियल्स ओनली। देन हार्वे टेलीग्राम एक्सेप्टिंग एक्सेप्टिंग द पाउंड 900 वॉज इंसिस्टेड टू एन ऑफर विच फसे कुड ईदर एक्सेप्ट और रिजेक्ट। वो जो 900 की एक्सेप्टेंस गई थी वो एक ऑब्लिगेशन नहीं थी फसे पे कि वो एक्सेप्ट करे या ना करे, वो उसकी चॉइस थी कि वो उसे एक्सेप्ट करे या डिनाई करे। वो हो सकता था बढ़ा के बोल दे, हो सकता था उसे नहीं बेचना। तो प्रिवी काउंसिल ने यही बोला कि ये तो ऑफर ही वैलिड नहीं था, तो कॉन्ट्रैक्ट तो बिल्डअप हो ही नहीं सकता, तो ये जो आप सू कर रहे हैं वो आप लाइबल ही नहीं है कि वो सू हो सके। होप यू हैव गॉट दिस, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट केस लॉ, यू शुड रिमेंबर द फैक्ट्स एज वेल एज द जजमेंट। इफ यू आर नॉट गेटिंग दिस, डू कमेंट इन द सेक्शन, वी विल मेक अ डेफिनेटली एंड डिफरेंट वीडियो फॉर ऑल द डाउट्स ऑफ योर, एंड वी विल टेक इन एज अ वीडियो फॉर योर डाउट्स। देन कम एक्सेप्टेंस, द मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑफ द मॉड्यूल 2 इज एक्सेप्टेंस, विच द होल मॉड्यूल इज डिपेंडेंट अपॉन। सेक्शन 2B ऑफ इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट डिफाइन व्हाट इज एक्सेप्टेंस। When the person to whom an offer is made signifies his assent, thereto the proposal is said to be accepted. A proposal, when accepted, become a promise. When the person whom an offer is made signifies his assent, therefore the proposal is accepted. जब हमने हामी भर दी किसी चीज को करने या ना करने के लिए, तो वो एक्सेप्टेंस में बदल गया, तो वो क्या हो गया, प्रपोजल प्रॉमिस में बदल गया, वो उसकी हो गई एक्सेप्टेंस। प्रपोजल को जब एक्सेप्टेंस मिल जाए तो वो क्या बन जाता है, प्रॉमिस। एसेंशियल्स ऑफ वैलिड एक्सेप्टेंस क्या होते हैं, फर्स्ट, एक्सेप्टेंस मस्ट बी एब्सोल्यूट एंड अनक्वालिफाइड। देयर मस्ट बी एब्सोल्यूट एंड अनक्वालिफाइड एक्सेप्टेंस ऑफ ऑल द टर्म्स एंड ऑफर। क्वालिफाइड एक्सेप्टेंस वुड अमाउंट टू रिजेक्शन। क्वालिफाइड मतलब आपने उसमें टर्म्स एंड कंडीशन लगा दी, भैया पहले ये चीजें कर दो उसके बाद हम एक्सेप्ट करेंगे, वो वैलिड एक्सेप्टेंस नहीं मानी जाएगी। जिस टर्म्स एंड कंडीशंस को आप एक्सेप्ट कर रहे हैं कॉन्ट्रैक्ट की, उसी को एक वैलिड एक्सेप्टेंस का रूप माना जाएगा। देन कम सेकंड, एक्सेप्टेंस मस्ट बी कम्युनिकेटेड। आपने एक्सेप्ट कर लिया, बताया नहीं, आपने अपने मन में रखा, तो वो कम्युनिकेशन हुआ नहीं, तो क्या हो गया, ये इनवैलिड हो गया, कॉन्ट्रैक्ट तो बिल्डअप हुआ ही नहीं जब एक्सेप्टेंस ही नहीं गई। तो थर्ड इज, एक्सेप्टेंस मस्ट बी इन अ प्रिस्क्राइब्ड एंड रीजनेबल मोड। ऑफर शुड बी एक्सेप्टेड इन अ प्रिस्क्राइब्ड मोड।
जैसे कि ऑफरी ने बोला, ऑफरर ने बोला कि भैया हमें टेलीग्राम के थ्रू एक्सेप्टेंस भेजना, अगर आपने फोन के थ्रू एक्सेप्टेंस बताई तो वो उसकी चॉइस है वो उसे एक्सेप्ट करे या नहीं करे। जब प्रिस्क्राइब्ड है तो प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट में ही जाएगा। बी, इफ द ऑफर और प्रिस्क्राइब्ड मोड नो मोड ऑफ एक्सेप्टेंस, द एक्सेप्टेंस मस्ट बी कम्युनिकेटेड अकॉर्डिंग टू अ रीजनेबल मोड। अगर कोई भी ऐसा प्रिस्क्राइब्ड मोड नहीं बताया गया है तो रीजनेबल जो आपको लगे, जो आपको बेस्ट सुटेड लगे, तो उसके थ्रू भी एक्सेप्टेंस कम्युनिकेट किया जा सकती है। कंडीशन अप्लाइड इफ प्रिस्क्राइब फॉर्म इज डिटेल में बताया गया है तो उसी प्रिस्क्राइब फॉर्म में एक्सेप्टेंस दी जाएगी। देन कम हमारा फोर्थ पॉइंट, एक्सेप्टेंस मस्ट बी गिवन इन रीजनेबल टाइम एंड देयरफॉर ऑफर लैप्सेस। रीजनेबल टाइम, अब आज मैंने आपको ऑफर दिया, आप मुझे 2 साल बाद उसका हामी भर रहे हैं या ना कर रहे हैं, तो वो एक्सेप्टेंस तो वैलिड हुआ नहीं। 2 साल में कितना डेप्रिसिएशन हो गया मेरे लैंड का, मेरा लैंड बिक गया, मैंने किसी और को ऑफर दिया था, तो आप मुझे सू ही नहीं कर सकते, उस एक्सेप्टेंस वो वैलिड होगा ही नहीं। तो रीजनेबल टाइम के अंदर, जो भी टाइम आपने दोनों ने म्यूचुअली डिसाइड करा है, उस टाइम के अंदर आपको एक्सेप्टेंस देना है। देन कम पॉइंट फाइव, एक्सेप्टेंस कैन नॉट प्रिसीड एन ऑफर। एक्सेप्टेंस मस्ट बी गिवन आफ्टर रिसीविंग एन ऑफर, इट शुड नॉट प्रिसीड द ऑफर। भाई आपने पहले बोल दिया कि हाँ भैया मैं तो खरीदूंगा, उसने बोला ही नहीं कि मैं तो बेचना चाह रहा हूँ, तो ये क्या हो गया, आपने पहले एक्सेप्टेंस दे दी, पहले तो हो ही नहीं सकता। एक्सेप्टेंस क्या होगा, फर्स्ट प्रपोजल देन एक्सेप्टेंस बिकम अ प्रॉमिस। तो ऑफर के बाद एक्सेप्टेंस आएगा, वो उसे प्रॉमिस या एग्रीमेंट में बनाएगा। देन पॉइंट नंबर सिक्स, एक्सेप्टेंस मस्ट बी गिवन ओनली बाय द पर्सन टू हुम द ऑफर इज मेड। अब मैंने आपको ऑफर दिया और आपके डैड हामी भर रहे हैं, तो वो तो वैलिड होगा ही नहीं। जब मैं आपसे कम्युनिकेशन कर रहा हूं तो आप कौन हुए, वैलिड पर्सन हुए एक्सेप्टेंस देने के लिए। ओके, पॉइंट नंबर सेवन, रिजेक्टेड ऑफर मस्ट बी एक्सेप्टेड ओनली ऑन रिन्यूएबल। रिजेक्टेड ऑफर कैन ओनली, ओके, व्हेन ऑफर इज रिजेक्टेड बाय यू, अब द पर्सन हु हैज मेड, हु फर्स्ट हैंड मेड एन ऑफर विल रिन्यू दैट ऑफर, देन ओनली दैट ऑफर कैन बी एक्सेप्टेड। इफ द रिन्यूएबल ऑफ ऑफर इज नॉट डन, देन द ऑफर कैन नॉट बी एक्सेप्टेड अगेन। होप यू हैव ऑल गॉट दिस पॉइंट, आई हैव एक्सप्लेन इट इन ब्रीफ डिटेल, इफ देयर इज एनी डाउट यू कैन कॉमेंट डाउन। लास्ट बट नॉट लीस्ट, कम्युनिकेशन एंड एक्सेप्टेंस। वॉट इज द डिफरेंट बिटवीन कम्युनिकेशन एंड एक्सेप्टेंस। कम्युनिकेशन ऑफ एन ऑफर इज अ कंप्लीट वेन द नॉलेज ऑफ एन ऑफरिंग। कम्युनिकेशन ऑफ एन ऑफर कब कंप्लीट होता है, जब ऑफरी के नॉलेज में आ जाए कि हाँ ये कॉन्ट्रैक्ट अब कम्युनिकेट हो गया है और ये अब एक्सेप्ट हो गया है। तो कम्युनिकेशन ऑफ एन एक्सेप्टेंस इज कंप्लीट अगेंस्ट एन ऑफर एंड अगेंस्ट एन ऑफरी, ये दो पाई चार्ट में मैंने बता रखा है बहुत डिटेल में। व्हेन एन ऑफरी पुट्स द एक्सेप्टेंस इन द कोर्स ऑफ ट्रांसमिशन एंड इट इज बियॉन्ड हिज रीच टू स्टॉप इट। जब ऑफरर ने एक्सेप्टेंस दे दिया और बियॉन्ड, अब उसके, अब वो उसे रोक नहीं सकता, तो क्या हो गया, वो वैलिड कम्युनिकेशन माना जाएगा। और अगेंस्ट एन ऑफरी, व्हेन एन एक्सेप्टेंस कम्स टू अ नॉलेज ऑफ ऑफरर, जब ऑफरी ने एक्सेप्ट कर लिया और वो एक्सेप्टेंस ऑफरर की नॉलेज में आ गई, जब वो एक्सेप्टेंस कंप्लीट कम्युनिकेशन में माना जाएगा। देन आता है रिवोकेशन, विड्रॉल और कैंसिलिएशन ऑफ द ऑफर। रिवोकेशन ऑफ एन ऑफर इज वैलिड बिफोर द ऑफरी पुट्स द एक्सेप्टेंस इन द कोर्स ऑफ ट्रांसमिशन एंड इट इज आउट ऑफ द रीच टू स्टॉप। अब रिवोकेशन कब कब हो सकता है, ऑफरी एक्सेप्टेंस ना दे तो रिवोक हो गया, अगर ऑफरी ने अपना एक्सेप्टेंस दे दिया लेकिन वो ऑफर से रीच होने से पहले ही उसने डिनाई कर दिया, तो वो रिवोक हो जाएगा। बट रिवोकेशन ऑफ एक्सेप्टेंस, रिवोकेशन ऑफ एक्सेप्टेंस इज वैलिड बिफोर द एक्सेप्टेंस कम्स टू नॉलेज ऑफ ऑफर, एज इफ आई हैव सेड, जब ऑफरी लाइक ए ने बी को एक ऑफर दिया कि मैं अपना घोड़ा बेचना चाहता हूँ तुमको वाया टेलीग्राम, बी ने उसे एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ ठीक है अपना रेट बता दो कि ये घोड़े की रेट क्या होगी, उसने अपने रेट्स लिख दिए कि मैं तो 10,000 रुपीज में से खरीदना चाहता हूँ, ए ने बोल दिया ठीक है, तो ए की तरफ से कम्युनिकेशन डन है। बी ने जब बी के पास पहुंचा उसने बोला ओके आई एम बाइंग दिस इन 10,000 रुपीज, तो उसने उसने लेटर पोस्ट कर दिया, लेकिन अब उसे रियलाइज हुआ ये घोड़ा बहुत महंगा बेच रहा है, उसे तो सिर्फ 9,000 रुपये में खरीदना है, तो अब वो लेटर पहुंचने से पहले उसको उसको बताना होगा कि भाई मैं नहीं खरीदना चाहता तुमसे, ये तो बहुत महंगा है, तो उसने कॉल कर दिया या फिर कुछ भी ऐसा करा, आस पड़ोस वालों को कॉल कर दिया या कुछ ऐसी क्रिएशन करी कि लेटर पहुंचने से पहले उसने एक को बता दिया कि मैं नहीं खरीदना चाहता, ठीक है, तो अब क्या हो गया, वैलिड रिवोकेशन ऑफ एक्सेप्टेंस। ओके,
सो ये सेक्शन सिक्स में बताए गए हैं सिक्स वेज ऑफ रिवोकेशन. फर्स्ट इज बाय कम्युनिकेशन ऑफ नोटिस ऑफ रिवोकेशन बाय द ऑफरर टू एन पार्टी. हमने अपना ऑफर को रिवोक कर दिया पहले ही दूसरी पार्टी को बता के, जैसा मैंने आपको इस केस में बताया. सेकेंड, बाय द लैप्स ऑफ टाइम प्रिस्क्राइब्ड इन सच अ प्रपोजल फॉर एक्सेप्टेंस, और इफ नो टाइम इज सो प्रिस्क्राइब्ड बाय द लैप्स ऑफ रीजनेबल टाइम विदाउट कम्युनिकेशन ऑफ एक्सेप्टेंस. अब रीजनेबल टाइम में आपने एक्सेप्टेंस दी नहीं, लैप्स हो गया टाइम. अगर कोई भी ऐसा टाइम प्रिस्क्राइब नहीं है तो वो रीजनेबल टाइम में, जैसा मैंने बताया, अगर टाइम प्रिस्क्राइब्ड है लाइक 30 डेज के अंदर आपको एक्सेप्टेंस देनी है, तो 31st डे वो ऑल अपने आप ही ऑफर रिवोक हो जाएगा. देन थर्ड इज बाय द फेलियर ऑफ एक्सेप्टर टू फुलफिल द कंडीशन प्रेसिडेंट टू द एक्सेप्टेंस. अब कोई कंडीशन अटैच थी कि आपको पहले ये चीजें करनी पड़ेंगी, जैसे होम लोन लेने से पहले आपको सारी प्रॉपर्टी की डिटर्मिनेशन, प्रॉपर्टी के पेपर, सारे आपके रिकॉर्ड्स, क्रेडिट स्कोर सब बताना पड़ता है. आपने नहीं बताया बैंक को, तो अपने आप वो रिवोक हो जाएगा, कि वो लोन अपने आप, लोन देने का ऑफर रिवोक हो जाएगा, वो लोन नहीं देंगे आप. ठीक. फोर्थ पॉइंट, बाय द डेथ और इंसेनिटी ऑफ द प्रपोजर इफ द फैक्ट ऑफ हिज डेथ और इंसेनिटी कम्स टू नॉलेज ऑफ एक्सेप्टर ऑफ एन एक्सेप्ट. आपकी डेथ हो गई, आप क्या है, ऑफरी, वो जो ऑफरर था उसकी नॉलेज में आ गया, तो अपने आप वो रिवोक हो जाएगा कि अब तो ये फुलफिल नहीं हो रहा, तो ये रिवोक हो जाएगा. सिंपल. देन फिफ्थ पॉइंट, ऑफर इज नॉट एक्सेप्टेड इन अ प्रिस्क्राइब मोड एंड नो मोड इज प्रिस्क्राइब सच अ रीजन. जैसा मोड प्रिस्क्राइब करा गया था कि टेलीग्राम के थ्रू प्रिस्क्राइब करना, आपको एक्सेप्टेंस देनी है, वो आपने फोन के थ्रू दे दी, तो अब ऑफर ऑफर ऑफरर के ऊपर क्या है, वो उसे रिवोक कर सकता है. भैया मैं तो टेलीग्राम के थ्रू मानूंगा, आपने तो मुझे रिटन में नहीं दी, ओरल में दे दिया. और वाइस वर्सा ऑन द अदर हैंड, कि अगर कोई भी मोड प्रिस्क्राइब नहीं है, तो आपने रीजनेबल मोड में नहीं दी, आपने बिल्कुल मतलब खतवत लिख के उसे भेज दिया, आपको तो कॉल कर देना चाहिए, खत पहुंचा नहीं पहुंचा, लेट पहुंचा, तो वो क्या है, रीजनेबल मोड नहीं माना जाएगा. ठीक. लास्ट बट नॉट द लीस्ट फॉर दिस वीडियो, द ऑफर कम्स एज अ काउंटर ऑफर. आपने काउंटर ऑफर दे दिया, तो ऑफर ऑफरर के ऊपर आप, तो उसकी चॉइस है, वो उसे रिवोक कर सकता है. ठीक. सो दिस वॉज ऑल सेट फॉर द मॉड्यूल 2 फॉर द कॉन्ट्रैक्ट 1 सीरीज. इफ यू लाइक इट, डू लाइक शेयर, सब्सक्राइब टू लॉ माइंड, एंड फॉर एनी डाउट डू डू कॉमेंट डाउन, एंड फॉर मोर सच वीडियो डू सब्सक्राइब टू अर चैनल, एंड होप यू आर अंडरस्टैंडिंग ऑल दिस पॉइंट. इफ देयर इज एनी डाउट डू लेट अस नो. थैंक यू.